الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین علم کا شوق رکھنے والے وہ تمام احباب دوست جو ہماری اس آواز کو سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں آج ہم کافی دنوں کے بعد یعنی رمضان کے بعد سے ہمارے کوئی دروس نہیں ہو سکے تو انشاءاللہ بفضل اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شیخ محمد بن عمر بازمو حافظ کی ایک کتاب ہمارے ساتھ ہے یہ منہج سلف نہیں ہیں اس کتاب کی کچھ باتیں ہم لوگ پڑھتے ہیں تو اس سے پہلے کہ ہم کتاب شروع کریں کچھ باتیں ہیں جس کو ہم جان لینا ضروری ہے کہ منہج کسے کہتے ہیں عام طور سے جہاں دنیا میں بہت سارے فتنے رونما ہوئے ہیں یہ بھی ایک فتنہ ہے کہ آدمی کا کسی سے کوئی دشمنی اور عناد ہوتی ہے تو سیدھا سادہ کہہ دیتا ہے کہ اس کا منہج اچھا نہیں ہے واقعی اگر منہج میں خلل ہے منہج غلط ہے تو آپ بول سکتے ہیں اچھے خاصے اپنے لوگوں کو لے کر آدمی بول دیتا ہے ان کا منہج اچھا نہیں تو دیکھتے ہیں کہ منہج کہتے کسے ہیں جیسے علماء نے تعریف کی ہوا السبیل والطریق الواضح منہج کہتے ہیں وہ راستہ وہ واضح راستہ جس پر چل کر ہم جنت حاصل کر سکتے ہیں اور سلف جسے کہتے ہیں سلفی جیسے ہم کوئی آدمی سلفی اپنا نام رکھ لیتا ہے تو سلف سے مراد ہم سے پہلے جو نیک لوگ گزر چکے ہیں اور یہ تو اس کا لغوی معنی ہوا لیکن اصطلاحی معنی جو ہم استعمال کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین چھوڑ کر گئے صحابہ اکرام نے جس دین پر عمل کیا اس طریقے پر اگر کوئی چلتا ہے تو وہ سلفی ہے سلفی کا معنی یہ ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور تابعین تبع تابعین ان لوگوں کا جو منہج ہے جو طریقہ ہے جو راستہ ہے اس کے نقش قدم پر وہ چلتا ہے تو وہ سلفی ہے تو یہ بات سب سے پہلے ہم لوگوں کو سمجھ لینا ضروری ہے کہ منہج وہ راستہ ہے وہ طریقہ ہے جس کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے نقش قدم پر ہم چل سکیں اگر کوئی ایسا چلتا ہے تو ہم اس کے کہتے ہیں کہ اس کا منہج اچھا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے نقش قدم پر چلنے والے کو ہم سلفی کہتے ہیں جیسے اہل حدیث بھی کہتے ہیں اصحاب الحدیث بھی کہتے ہیں یہ سب کے سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے بتائے ہوئے نقش قدم پر چلنے والے لوگ ہیں تو انشاءاللہ اسی سے جڑی کچھ باتیں ہمارے ساتھ ہوں گی میں تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ غور سے سنیں اس لیے کہ یہ سلفی
سلف ایسی اصطلاح ہے جو مطلوب ہے، مقصود ہے کہ ہر آدمی اسی نقش قدم پر چلے، لیکن غلط سمجھنے کی وجہ سے لوگوں نے اسے بدنام کر رکھا ہے، غیر متعلق چیزوں سے اسے جوڑ دیا ہے، اس لیے کہ وہ جانتے نہیں کہ سلفیت کیا ہے، سلفی کون ہے. اگر وہ حقیقت میں اسے جانیں، نیک نیتی کے ساتھ جاننے کی کوشش کریں، تو ان کو پتہ چلے گا کہ اس سے بہتر راستہ اللہ کی جنت کو پانے کا کوئی اور نہیں. یہی سلفیت ہے، یہی سلفیت ہے، یہ وہ راستہ ہے جس پر چل کر ائمہ، مجتہدین، محدثین اور بڑے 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 نیکوکار لوگ ایسے تھے جنہوں نے اپنی دنیا اور عاقبت سنوار لی. تو اس میں پہلی چیز جس میں یہاں بیان کی گئی ہے، علم سے پہلے، علم سے پہلے عمل. یعنی بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ چھوٹا موٹا عمل کرنے کے لیے علم کی ضرورت نہیں ہے. تو منہج کا، سلف کا منہج یہ ہے کہ پہلے آپ علم حاصل کریں، بعد میں عمل کریں. دیکھیے ہمارے کتنے دوست ایسے ہیں جو بولتے ہیں کہ ہم کتنا دین کا کام کرتے ہیں، کتنا دین کا کام کرتے ہیں، لیکن آپ ان سے منہج کے بارے میں پوچھیں اور منہج کے اساس اور بنیاد کے بارے میں پوچھیں تو وہ اس سے ناواقف ہوں گے. یہاں تک کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کا صحیح ترجمہ وہ لوگ نہیں کر سکیں گے، اور بولیں گے کہ اتنا دین کا کام میرے سے ہو رہا ہے، اتنے لوگوں کو میں دین سمجھا رہا ہوں. تو خلل، غلطی کہاں ہوئی؟ غلطی یہاں ہوئی کہ انہوں نے پہلے تو کچھ سیکھا نہیں، علم ان کے پاس نہیں ہے اور عمل. تو اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ محمد آیت نمبر 19 میں اللہ تعالیٰ نے صاف بات بتا دی، فَعَلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. سورۃ محمد آیت نمبر 19، اس میں یہی بات بتائی گئی کہ فعلم، آپ جان لیجئے کہ بے شک اللہ اکیلا معبود ہے. تو فعلم، تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ پہلے آدمی کو علم حاصل کرنا چاہیے، علم حاصل کرنا چاہیے. علم سے پہلے عمل کرنا یہ سلف کا منہج نہیں. کیسے؟ بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ اتنی بڑی کتابیں، اتنا علم حاصل کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن علم کا مطلب یہ ہوا کہ بیسک علم تو آپ کو ہونا چاہیے. نماز کیسے پڑھا جاتا ہے، نماز کے اندر کیا کیا چیزیں ضروری ہیں، طہارت کیسے ضروری ہے، وضو کیسے کیا جاتا ہے، نماز میں ارکان کتنے ہیں، واجبات کتنے ہیں، مستحبات کتنے ہیں، اور نماز کب صحیح ہوتی ہے، کب نماز باطل ہو جاتی ہے، نماز کے اوقات کیا ہیں، یہ ساری باتیں، نماز میں ستر کیا ہوتا ہے، کتنا جسم ڈھانپنا ہوتا ہے، یہ ساری باتیں تو مجھے اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے. یہی باتیں معلوم نہیں ہیں، میں کسی اور کو نماز کی دعوت دے رہا ہوں، نماز کی طرف بلا رہا ہوں. بلا کہ آپ خود علم حاصل کریں، اچھی طریقے سے علم حاصل کریں. جیسے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کہا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جان لیجئے، فعلم، اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے، حقیقی معبود نہیں ہے. اور ساتھ ساتھ اللہ نے یہ بھی کہا، وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، اور اپنے لیے اور ایمان والوں کے لیے خطاؤں کی مغفرت بھی طلب کیجئے. اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہیے کہ اللہ تعالیٰ خطاؤں کو بخش دے، غلطیوں کو بخش دے. اللہ تعالیٰ سے خطاؤں کی معافی مانگتے رہیے. سورۃ محمد آیت نمبر 19. تو پہلی بات ہم کو یہ معلوم ہوئی کہ علم، عمل سے پہلے کیا ضروری ہے، عمل سے پہلے کیا ضروری ہے. ہاں، چھوٹ گیا نہیں، ہوں لیٹ آئے تو چھوٹ گیا نہیں. عمل سے پہلے کیا ضروری ہے؟ علم. اس لیے ضروری ہے کہ یہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ کا حکم ہے. قرآن میں کہا ہے، سورۃ محمد آیت نمبر 19، سورۃ محمد آیت نمبر 19،
आज जितने बड़े बड़े दावे करते हैं कि हम फुला ओहदे पर हैं, फुला अहदे पर हैं, ये इल्म में अक्सर सिफर है। छोटी मोटी बातें जान लेते हैं। और आज सलफियत को जानना इसलिए ज़रूरी है कि हर आदमी आज ये दावा कर रहा है कि मैं पक्का सलफी हूँ, तो इल्म से उसका क्या रिश्ता है, कितना सही इल्म उसके पास है, अल्लाह ताला बेहतर जानता है। लेकिन दावा तो सब करते हैं कि मैं आलिम हूँ। हाँ, तो पहली बात जो आज के दर्स में हमने सुना कि अमल से पहले इल्म ज़रूरी है। कितना इल्म ज़रूरी है, हम आपसे ये नहीं कहेंगे कि आप जाइए 20 साल 25 साल पढ़कर आइए। मिनिमम नॉलेज जो ईमान है, ईमान के जो चीज़ मुताल्लिकात हैं उसके बारे में, और इस्लाम, नमाज, ज़कात, ज़कात के अनसिबा कितने हैं, हज के अरकान कितने हैं, वाजिबात कितने हैं, और हज में कब दम देना पड़ता है, ये सारी बातें आपको कम से कम नॉलेज इसका होना चाहिए। दूसरी चीज़ जिसके बारे में कहते हैं कि कोई भी मामला हमारे पास आता है, पहली बात तो हमारे साथ मुकम्मल हो गई कि अमल से पहले क्या ज़रूरी है, इल्म ज़रूरी है, इसे अच्छी तरह आप, तो इसका यह मतलब नहीं कि आप जानकर बैठ जाएं, वो इल्म हासिल करने की कोशिश करें। अब ये बात आएगी कि वो इल्म किससे हासिल करें, आप इल्म उलमा से हासिल करें। अब ये फैसला करना है कि आलिम है कौन, आलिम है कौन, किससे हम इल्म हासिल करें, ये तो ज़रूरी ना, नहीं तौसीफ भाई। अब हर आदमी बोलता मेरे पास, मैं आलिम, हम किसे आलिम समझें, आलिम होने का, आलिम हो किसी आदमी की, साहिब इल्म होने की बुनियाद क्या है, उसकी दलील क्या है, ये देखिए। दूसरी चीज जिसके बारे में शेख लिखते हैं, लैसा मिन मनहज सलफ तर्कु रुजूई लिल उलमा, ये मनहज सलफ नहीं है कि आप आलिमों से दामन कतर दामन, यानी आप आलिमों से अलग हो जाएं। आप ये पूरे इलाके में जाएं, किसी भी आदमी से पूछें, एक एक आलिम के बारे में एक एक घंटा वो लोग तबसरा करेंगे, वो आलिम वैसे, ये आलिम वैसे, इनो अच्छे, हाँ आलिम इनका जनाजा पढ़ाए, आलिम इनका निकाह पढ़ाए, हाँ आलिम इनके कारोबार की बरकत के लिए दुआ करें, लेकिन आलिम की बुराई में इतने चाक और इतने जबान तेज चलेगी इनकी कि आप हैरान रह जाएंगे। तो कहा कि ये सलफ का मनहज नहीं है। उलमा के साथ आपकी दोस्ती हो, आप उनके इल्म का एहतराम करें, आप उनसे इल्म सीखें, आप उनके साथ बैठें। बल्कानु यदुउन अन्नास इला मुजालसतिल उलमा, आप लोगों को बुलाएं, दावत दें कि आओ फुला आलिम का दर्स होता है, हम बैठते हैं, आपको भी सवाब मिलेगा, दूसरों को भी सवाब मिलेगा। तो अकेले जन्नत जाने की पॉलिसी हमारी नहीं है, हमारी है कि हम सबको साथ लेकर चलें। तो ये दूसरी चीज जिसमें कहते हैं लैसा मिन मनहज सलफ तर्क रुजूई लिल उलमा, ये सलफ का मनहज नहीं है कि आलिमों को छोड़कर खुद से चलने की कोशिश करें। ये बहुत बड़ी बला है जो मैं और आप देख रहे हैं कि ऐसे लोग जिनको तहारत के मसाइल नहीं आते, जिनको नजासत दूर करने का तरीका नहीं आता, आलिमों पे एतराज़ करते हैं, वो हाफिज साहब ऐसे या आलिम ऐसे, इनकी जिस्म में, इनकी तबीयत ही में खबासत है, अल्लाह ताला इन लोगों को हिदायत दे। तो ये सलफ का मनहज नहीं है, ये इसे आदमी को हम सलफी नहीं कहेंगे। बल्कानु यदुउन अन्नास इला मुजालसतिल उलमा व लुजूम गौरसिहिम, बल्कि ऐसा होगा कि हम कहेंगे कि उलमा के साथ चलो, उलमा से वाबस्तगी इख्तियार करो, उलमा के साथ बैठो। अगर वो आलिम मुवहिद है, तौहीद परस्त है, कोई भी है, आप उसके साथ बैठें, अगर वो तौहीद परस्त है, उसके साथ इल्म हासिल करें। तो ये दूसरी चीज़ हमारे साथ थी कि आलिमों से दूर भागना, आलिमों को दावा नहीं, आलिमों के साथ नहीं बैठना, ये भी क्या है,
गलत है। तो ये दूसरी चीज़ हमारे साथ है। एक तीसरी चीज़ जिसके बारे में कहते हैं, कितनी बातें हुई, दो बातें। पहली बात क्या थी शोएब, अमल से पहले इल्म हासिल करना, दूसरी चीज़ आलिमों से जुड़े रहना, आलिमों से लगे रहना, आलिमों के साथ जुड़कर रहना। इसलिए कि आलिम आपको अच्छी अच्छी बातें बताएगा, दुनिया और आखिरत की बातें बताएगा, दुनिया में आप कैसे कामरान हो, आखिरत कैसे आपकी अच्छी हो, ये सारी बातें बताएगा। अब तीसरी बात देखिए कितनी अहम है, बग़ैर तहकीक के हर एक से इल्म लेना ये सही नहीं है, समझ में आया। पहले मालूम होना चाहिए, आप दवाई लेने जाते हैं, कोई भी चीज़ लेने जाते हैं, पहले तहकीक कर लेते हैं कि मैं सही चीज़ ले रहा हूँ गलत चीज़ ले रहा हूँ। दुकान सही है, कभी कभी ऐसा होता है ब्रांडेड दुकान में भी नकली सामान मिल जाता है, नहीं आप सोचे कि दुकान अच्छी है लेकिन सामान भी क्या होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। आप समझें कि मैं जिससे इल्म हासिल करने जा रहा हूँ क्या वाकई वो आलिम है। जैसे ليس من منهج السلف الأخذ عن أي أحد إلا بعد النظر في حاله مع السنة। आप किसी से भी इल्म हासिल करना चाह रहे हैं तो आप पहले देखें कि वो सुन्नत पर कहाँ तक अमल करता है, उसकी दाढ़ी कैसी है। हम लोग बोलते भाई उसकी दाढ़ी नहीं, भाई क्या भाई उससे इल्म, भाई दाढ़ी सब देखो ना, इल्म देखो ये कैसा रहेगा। और एक साहब बड़ी अच्छी तकरीर करते थे तमिल में, हमेशा उनका कपड़ा टखने से नीचे लटका रहता, पूरा रोड झाड़ते रहते हो, हराम है कपड़ा आपका असफल का बैन टखने से नीचे लटकता है, हराम है। आपका इल्म अगर आपके लिए मुफीद नहीं है तो हमारे लिए क्या मुफीद होगा। आपका इल्म आपको असरअंदाज नहीं हो सका, आप पर असर नहीं कर सका तो हमको क्या फ़ायदा देगा। इसीलिए शेख ने लिखा बाद النظر في حاله مع السنة। किसी भी आदमी से आप इल्म हासिल करना चाहते हैं, आपने समझा कि वो आलिम है तो जरा देख लें कि वो सुन्नत पर कहाँ तक अमल पैरा है, उसका चेहरा मोहरा, उसका मामला, दूसरों के साथ उसकी गुफ्तगू, दूसरों के साथ उसका तआमुल, दूसरों के साथ उसका सुलूक कैसे है, उसका लिबास क्या टखनों से ऊपर है, उसकी दाढ़ी कैसी है, ये सारी चीज़ें आप देख लें। नहीं उन अच्छा बोलते, हर अच्छा बोलने वाला आलिम नहीं हो सकता। तो जैसे आपको बहुत सारी अच्छी चीज़ों की आदत पड़ गई है, ज़बान के चटखारे की आदत पड़ गई है, वैसे ही आपको वाज़ व तकरीर से लज्जत लेने की आदत भी पड़ गई है। तो इसलिए मामला मुश्किल है, वो लज्जत के नशे में हम जान नहीं पाते कि वो आलिम है कि खाली है, मालूम नहीं होता है। तो ये कहा फी हालती हालिही मा सुन्ना, आप ये जान लें कि वो सुन्नत पर कितना अमल पैरा होता है। फकान युकाल, पहले के लोग ये कहते थे, सलफ ये बात कहते थे, इन हादल इल्म दीन, ये इल्म दीन है। क्या है ये इल्म जो तुम लेते हो, अब ये इल्म जो तुम सीख रहे हो तो दीन सीख रहे हो, ये तुम्हारा दीन है। फंदुरु अम्मन तअखुदून दीनकुम, गौर से देख लो कि तुम दीन किससे ले रहे हो। तुम दीन जिससे सीख रहे हो वो दीनदार आलिम है या कि बददीन इंसान है। आदमी को गौर करना चाहिए कि मैं किससे दीन का इल्म हासिल कर रहा हूं। तो कितनी बातें हमारे साथ हुई, तीन बातें तो हो गई, एक अमल से पहले इल्म, दूसरा उलमा से वाबस्तगी, और तीसरी चीज़ जो हम सुनेंगे, जो सुना हमने वो ये कि आलिम वो है जो सुन्नत पर चलता हो, उसके अखलाक सुन्नत के मुताबिक हों, उसकी गुफ्तगू, उसका किरदार, उसका ज़ाहरी, उसके ज़ाहरी शक्ल सूरत सुन्नत के मुताबिक हो तो हम उससे इल्म हासिल करेंगे, समझेंगे कि आलिम है। ठीक है।
एक और चीज़ जिसके बारे में कहते हैं कि ये भी सलफ का तरीक़ा नहीं है, लैसा मिन मनहज सलफ तरकुल अमली बिल इल्म। चलिए आपने उलमा से दोस्ती कर ली, अच्छे आलिम आपके हाथ भी आ गए, उनसे आपने इल्म हासिल कर लिया, उस इल्म पर आप अमल करते नहीं हैं तो ये भी सलफियत नहीं। इल्म सलफियत यह है कि जो इल्म आप हासिल कर रहे हैं उसके मुताबिक आप अमल करें। देखिए फ़कद वरत यहतिफुल इल्म बिल अमल फ़इन अजाबहु व इल्ला इर्तहल। इल्म अमल को आवाज़ देता है, क्या होता इल्म क्या करता है, अमल को आवाज़ देता है, अगर वो आ जाए तो ठीक वरना चला जाता है। इल्म क्या करता है, अब इल्म आपने इल्म सीख लिया नहीं, वो इल्म क्या करता है, अमल को आवाज़ देता है, अगर जो भी आप सीखते हैं अमल करते हैं तो वो इल्म आपके पास रहता है, अगर अमल नहीं करते हैं तो वो क्या हो जाता है, चला जाता है। अल्लाह अकबर, हमारे सबका यही मामला है, हम लोगों को बहुत सारी बातें मालूम हैं लेकिन हम अमल नहीं करते हैं, जिसकी वजह से हमारा इल्म क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। मुझे भी बहुत सारी बातें मालूम, आपको भी मालूम, लेकिन हम अमल नहीं करते हैं, सुने क्या उठे क्या ख़त्म। हाँ, तो ऐसा इल्म कोई फ़ायदा नहीं। अल्लाहुम्मा इन्नी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखलाई, या अल्लाह मैं ऐसा इल्म चाहता हूँ जो नफ़ा बख्श इल्म, इसलिए कि दूसरी जो जमातें हैं, तहरीकात हैं, मज़ाहिब हैं, मसालिक हैं, उसमें आप देखेंगे कि उनके पास अशख़ास हैं, कोई एक पर्सन की वो लोग ये करते हैं, हमारे पास ऐसा नहीं। हमारे पास कसौटी है अल्लाह की किताब, नबी की सुन्नत, इसी को सामने रखकर हम चलते हैं। हमारे पास उलमा हैं, कभी हम इब्ने तैमिया, इब्ने क़य्यिम रहमहुल्लाह, या कभी शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब, या मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी साहब, या दूसरे मौजूदा दौर के उलमा जो अकाबरीन हैं, उनका नाम ले लेते हैं लेकिन हम उनकी तकलीद नहीं करते, आंख बंद करके वो जैसे बोले वैसे नहीं चलते हैं। हमारे पास फाइनल कसौटी कौन सी है, अल्लाह की किताब और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। ये सारे उलमा हैं, इनकी बात हम लेते हैं लेकिन वो भी दलील के साथ। शेख इब्ने बाज ने कहा, शेख इब्ने उसैमीन रहमतुल्लाह ने कहा, शेख फौजान ने कहा, ठीक है, लेकिन बात वही है जो अल्लाह ने कही या अल्लाह के रसूल सल्लम की सही अहादीस में। तो अमल ना करना ये सलफ का मनहज नहीं है। तो हम लोग बोल रहे थे कि अब तक चार बातें हमने बोला, एक अमल से पहले इल्म ज़रूरी है, क्या बोले हम, अमल से पहले इल्म ज़रूरी है, आप अच्छी तरह जान लें कि कैसे चीज़ को समझा जाता है, पढ़ा जाता है। दूसरी चीज़ हमारे साथ थी, आलिमों से जुड़े रहें, जो भी उलमा आपके पास हैं आलिमों से जुड़े रहें, जैसे आपने सूरह मरियम पढ़ा नहीं, वालिदैन अपने बच्चों को मस्जिदों से जोड़े रखते थे, मरियम की माँ ने अल्लाह से क्या दुआ की, या अल्लाह मुझे बेटा दे, उस बेटे को मैं तेरे मस्जिद बैतुल मक़दिस का खादिम बना दूंगी, लेकिन वो बेटा नहीं, बेटी मरियम पैदा हुई। तो मस्जिद की खिदमत करना, नहीं कभी कभार हम भी क्या करते हैं, जुमा आया, कुछ भी आया, आप मस्जिद जाइए, मस्जिद जाकर खिदमत कीजिए। हम लोग क्या, नहीं नहीं वो अब्दुल समद साहब करना, हमें सब नहीं करना, क्या नाम उनका, हाँ इसाक भाई वही करेंगे, हम लोग नहीं करेंगे, वही बोलते हैं हम लोग नहीं करेंगे। तो ये जरूरी नहीं है, ये अल्लाह ताला का घर है, इसकी खिदमत क्या है, कोई भी कर सकता है, अजर अल्लाह ताला उसे मिलता है। कभी हाथ बटाने के लिए आप जा सकते हैं, हाथ बटाने के लिए जा सकते हैं, इसलिए कि अल्लाह के घर की खिदमत है, अल्लाह के घर की खिदमत है। तो ये मनहजे सलफ है कि हम अल्लाह और उसके रसूल को कसौटी मानते हैं, बेस मानते हैं, उसी पर चलते हैं। नंबर तीन हमारे साथ एक थी, नंबर दो, उलमा से ताल्लुक़ नहीं रखना, ताल्लुक़ रखना ज़रूरी है,
ताकि हमारी आकिबत संवर जाए। अब उलमा कौन है इसको भी जानना ज़रूरी है। तो कहा कि जिसका अमल सुन्नत के मुताबिक होगा वही आलिम है। आप उसे देख लें कि उसकी दाढ़ी कैसी है, उसके कपड़े कैसे हैं, उसकी ज़बान की गुफ्तगू कैसी है, वो सुन्नत के मुताबिक है तो वो आलिम है। आखिरी चीज़ जो हमने कहा कि अगर कोई इल्म सीख लेता है और अमल नहीं करता है तो वो भी आलिम नहीं। तो इसीलिए कहा कि इल्म जब सीख लेते हैं तो वो अमल को आवाज़ देता है, जब अमल आ जाता है तो वो इल्म जिंदा रहता है, और अमल नहीं आता तो वो इल्म क्या होता है, ख़त्म हो जाता है। सुभान अल्लाह, देखा आपने, वो इल्म क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। उसके बाद एक अहम चीज़ जिस पर हम कहते हैं कि हमारी दीन की सारी असास क्या है, दीन की बुनियाद क्या है, तौहीद। दीन की बुनियाद क्या है, तौहीद। तौहीद उसूल सित्ता में एक बात हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा रब की इबादत करो, तुम्हारे रब की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक न करो। कुरान मजीद की आयत आप समझ गए क्या है, आयत में तर्जुमा रब की इबादत करो, तुम्हारे रब की इबादत करो और क्या नहीं करो, किसी के साथ शरीक अल्लाह के साथ, अल्लाह को किसी की शराकत दारी न दो, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करो। मामूली सी मामूली आदमी भी शायद को समझ जाएगा, लेकिन ये बड़े बड़े हाफिज़े कुरान, बड़े बड़े मुफ्तियान किराम जो इस आयत को पढ़ते हैं लेकिन फिर भी वो कब्र परस्तों की साथ देते हैं या खुद किसी कब्र पर चले जाते हैं। उन्होंने इस आयत को नहीं समझा, समझा लेकिन वैसे नहीं समझा जैसे समझना चाहिए। कुरान में अल्लाह ताला ने क्लियर बता दिया। तो असल चीज़ तौहीद है, तो ये सलफ की निशानी नहीं है। लैसा मिन मनहज सलफ इहमालुल कलाम फी तौहीदिल्लाह तआला, आप तौहीद पर बात न करें। आज क्या बोलते हैं, सहाबा के किस्से बोलो, बदर का किस्सा बोलो, उहद का किस्सा बोलो, हालांकि सब में तौहीद है, ये तौहीद के बात नहीं करो, इससे लड़ा होते कर। बोला तौहीद नहीं तो और क्या है, तौहीद तो असल चीज़ है, तौहीद उलूहियत, अगर तौहीद नहीं है तो कोई चीज़ नहीं। अगर तौहीद ना होती तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त के जो मक्के के बड़े बड़े सरदारान कुरैश थे, अबू लहब, अबू जहल, अबू सुफियान, उतबा, रबीआ, शैबा, इन लोगों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसालहत कर लेते, बोलते नहीं कोई बात नहीं है, तुम लोग तुम्हारा काम करो, मेरा काम मैं करता हूँ। क्या अभी ना जंगे उहद होती, ना जंगे बदर होती, ना जंगे खंदक होती, कोई मसला पैदा नहीं होता। असल चीज़ दीन में क्या है, तौहीद, तौहीद असल चीज़ है। इसीलिए कहते हैं आप लोगों के दिलों में तौहीद बिठाने की सोचें, उस पर गौर व फिक्र करें कि एक कब्र परस्त को हम कैसे मुवाहिद बना सकते हैं, कैसे उसे उसका माथा अल्लाह के सामने झुके इस काबिल हम बना सकते हैं। जो पेशानी किसी कब्र पर झुकती है, किसी आस्ताने पे झुकती है, उसको कहाँ झुकाना है, मस्जिद में लाके झुकाना है, यही आपका और मेरा काम है। लेकिन उसी तरीके से, उसी अंदाज से, यानी उदु इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन, अच्छे तरीके से हम लोगों को समझाएं। फइन्नहुल असास, इसलिए कि तौहीद ये बुनियाद है, ये क्या है, फइन्नहुल असास, ये तौहीद बुनियाद है। अल्लज़ी यकूमु अलैहि बिनाउल इस्लाम फी कुल्लि अहद, सारे इस्लाम की बुनियाद तौहीद पर आती है। तौहीद के बारे में मस्जिदा में बयान होता कि कारी हमारे आलिशान के मस्जिदों में बयान हुआ तो होगा, अक्सर मस्जिदों में तौहीद पर कोई बयान नहीं करते हैं, बहुत कम लोग बोलते हैं तौहीद पर, बहुत कम लोग बोलेंगे। इसलिए नहीं बोलते हैं कि तौहीद पर बोलने से क्या होता है, कहीं झगड़ा ना हो जाए, लोग बुरा ना मान लें, ऐसी बात बोलते हैं। देखिए
अल्लाह की तौहीद पर गुफ्तगु आदमी करे और लोगों के दिलों में इस तौहीद को साबित करने और जमाने पर लापरवाही अगर कोई करता है तो ये सलफ का मनहज नहीं। आप सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसे देंगे? तौहीद को देंगे। तौहीद परस्त आदमी से दोस्ती रखेंगे, मुशरिक से, बिदाती से आप दूर जाएंगे। ये आपके और मेरे ईमान का वाजिबा होगा, ज़रूरी चीज़ होगी। उसके बाद मैं तो चाहता था कि आप ये सारी बातें लिखें, कापी में लिखें, कल आते हुए आप ले आएँ तो हम ले आते हैं। कैसे 100 पेज का एक नोट ले आते हैं, या आपके हाथों में मोबाइल है और मोबाइल में वो क्या है, कीप है, कीप आप डाउनलोड कर लें और कीप में लिखें। वो कीप हमेशा रहेगा, आप बूढ़े हो जाएंगे तो वो कीप वैसे रखेगा उसको। तो आप उसमें लिखें कि वन बाय वन क्या क्या चीज़ें हैं जो मनहज सलफ ने, तो ऐसे कि आप कभी तकरीर करने का मौका मिले, आपको लोगों को समझाने का मौका मिले, तो एक नज़र आपने देखा लोगों को समझाना शुरू किए। इल्म ऐसे ही, कय्यिदुल इल्म बिल किताबा, आप लिखते हैं तो आपका इल्म क्या होता है, महफूज रहता है। नहीं ऐसे ही बैठे आप बोलते रहिए हम सुनते हैं तो क्या होगा, ये वन तो ऐसे ही हमारा इल्म क्या होगा, ख़त्म हो जाएगा। आप उसे लिखें, अपने मोबाइल में लिखें या पेन लेकर अपनी इसमें लिखें कि वो इल्म आपके पास क्या होगा। अब तो नोट में लिखने से ज़्यादा मोबाइल में लिखेंगे तो वो क्या हो जाता है, महफूज हो जाता है। देखिए छठवीं चीज़ जिसके बारे में कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तआज़ीम में गुलू, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हम सबको मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर कोई मोहब्बत नहीं करता है तो वो मुसलमान नहीं रहता है। सहाबा इकराम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत करते थे, इतनी मोहब्बत अपनी जान और माल से ज़्यादा मोहब्बत करते थे। यही बात तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कही। पहले तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि नहीं, मैं अपनी जान से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। आप उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ छोड़ दिया। बाद में वो आए बोला नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जान और माल से ज़्यादा आपसे मोहब्बत करता हूँ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत होनी चाहिए, लेकिन गुलू नहीं होना चाहिए। गुलू बोले तो क्या है? गुलू बोले तो एक्सट्रीमिज्म, यानी हद से ज्यादा। जैसे लोग बोलते हैं जो लेना हो ले लेंगे मदीने से, अल्लाह के दामन में वहदानियत के सिवा क्या है, अल्लाह के पास क्या भी नहीं है, जो भी मांगना हम कहाँ से मांग लेंगे, मदीने वाले से मांग लेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुल्ला अम्लिकुली नफ्सी, अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप फरमा दीजिए कुल्ला अम्लिकुली नफ्सी वर्रम वला नफा, मैं अपनी ज़ात के लिए किसी नफा नुकसान का मालिक नहीं। अल्लाह ताला जो दे देता है तो दे देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहा कि कोई आदमी अल्लाह की रहमत के बगैर जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेगा। साहबा ने पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी? कहा कि बिल्कुल मैं भी, जब तक अल्लाह की रहमत ना हो मैं भी क्या नहीं कर सकूंगा, जन्नत में दाखिल नहीं हो सकूंगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करनी चाहिए, लेकिन गुलू नहीं करना चाहिए। गुलू जैसे बहुत सारी मस्जिदों में हम देखते हैं कि एक तरफ अल्लाह का ये फ्रेम लगा होता है, बिल्कुल उसी के साथ साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ्रेम लगा होता है, तो गया हमने दोनों को बराबर कर दिया। अल्लाह का मुकाम अलग है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम अलग है। अल्लाह ताला के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम व मर्तबा है, तो इसका ख्याल रखना चाहिए। और ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद से कुछ किसी को दे नहीं सकते जब तक कि अल्लाह ताला ना दे। यही बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कही, नसीहत के तौर पर कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें कोई चीज़ देना चाहे, लोग छीनना चाहे तो छीन नहीं सकते। अल्लाह कोई चीज़ लेना चाहे, लोग तुम्हें देना चाहे तो दे नहीं सकते। तो सारी चीज़ें किससे बंधी हुई हैं? अल्लाह ताला की ज़ात से।
لَيْسَ مِن مَنْهَجِ السَّلَفِ الْغُلُوُّ فِي الرَّسُولِ, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں غلو کرنا یہ بہت ہوتا ہے, محبت میں غلو ہوتا ہے, لوگ علماء کی محبت میں بھی غلو کرتے ہیں, کسی عالم کے پاس بیٹھے ایک ایک انگلی چاٹنے لگے, چومنے لگے پیر کا انگلی, پانچ آدمی بیٹھا اچھا تمہیں بڑی انگلی, میں یہ انگلی میں یہ انگلی, ہاں ایسا ہوتا ہے, دیکھا آپ نے کہیں؟ نہیں دیکھے, سنے ہیں؟ ہاں تو بہت سارے ویڈیوز بھی ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا کیا کرتب دکھاتے ہیں, کیا کیا کام کرتے ہیں, یہ غلو ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابہ باہر سے آئے, ایتھوپیا گئے, دوسرے ممالک گئے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو اٹھ کر کھڑنا چاہا, اللہ کے نبی سے فرمایا کہ نہیں بیٹھے رہو, بیٹھے رہو, اور کچھ صحابہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ کرنے کی اجازت چاہی. لیکن آج کل کے زمانے میں جو یہ قدم بوسی ہوتی ہے یہ بھی سجدہ ہے. ہاں شادی ہوئی نوشا نکھے کے بعد سیدھا اماں کے پاس آؤ, کیا کرتا؟ قدم بوسی کرتا ہے. شرک ہے, شرک ہے, العیاذ باللہ, کتنا بڑا شرک ہے. نام رکھے کیا؟ قدم بوسی. سجدہ بولے تو مشکل ہو جائے گا نا, اس لیے کیا رکھا؟ اس کا نام رکھا قدم بوسی. یہ ساری چیزیں غلط ہیں. ہمارے پاس عید کا دن آیا, اماں کے پاس, بہو ساس کے پاس قدم بوسی, سبحان اللہ. یہ سب چیزیں ہمارے پاس جائز نہیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا دین ہمیں نہیں دیا ہے. یہ سارے غلو ہیں, چاہے وہ غلو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو یا دوسروں کے ساتھ ہو, یہ چیز غلط ہے. اور ٹائم ہے ہمارے پاس؟ کتنا ٹائم ہے؟ اچھا, اس کے بعد یہ اور چیز ہمارے ساتھ ہے, لَيْسَ مِن مَنْهَجِ السَّلَفِ الْإِبْتِدَاعُ وَالْإِخْتِرَاعُ وَشِعَارُهُمْ اتَّبِعُوا وَلَا تَبْتَدِعُوا فَقَدْ كُفِيتُمْ وَعَلَيْكُمْ بِالْأَمْرِ الْعَتِيقِ. دیکھیے, دین میں بدعتیں گھڑنا, آج ہمارے پاس بہت ساری بدعتیں آ گئیں, شادیوں میں برتھ ڈے کے نام سے, یا بہت ساری چیزیں عبادتوں میں, عبادتوں میں بھی مسجدوں میں بہت ساری بدعتیں آ گئی ہیں. تو یہ بدعتیں منہج, یہ سلف کا طریقہ نہیں ہے. سلف کا طریقہ کیا ہے؟ اتبعو, اتباع کرو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلو. سلف کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلو. ولا تبتدعو, اور بدعتیں نہ گھڑو, بدعتیں اختیار نہ کرو. آپ دیکھیں گے کہ نئے نئے طریقے آئے ہیں. اچھا, ہم لوگ بولتے ہیں کہ بھئی یہ بدعت ہے, بولتے ہیں اچھا کام ہی کر رہے ہیں. کیا بولتے ہیں ہم؟ غلط کیا کر لے کو ہیں, کیا کر لے کو ہیں ہم, کیا کرتے ہیں؟ اچھا کام ہی تو کرتے ہیں. تو ہر اچھا کام, ہر اچھا کام کرنے کے لیے دلیل چاہیے. آپ کسی بھی کام کو عبادت کے طور پر کرتے ہیں تو اس کے لیے دلیل چاہیے, اس لیے کہ ساری عبادتیں کیا ہوتی ہیں؟ توقیفیہ, یعنی ساری عبادتیں ایسی ہوتی ہیں اس کے لیے کوئی دلیل چاہیے. تو فقط کفی تم, تمہارے لیے کفایت کر دی گئی, یعنی دین ختم ہو گیا. جب عرفے کا دن تھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کی آیتیں نازل ہوئیں, الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامَ دِينًا, آج تمہارے لیے ہم نے دین کو مکمل کر دیا. اب دین میں کچھ بڑھانے اور کچھ گھٹانے کی اجازت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے دین کو مکمل کر دیا. تم پرانے طریقے پر ہی قائم رہو. وَعَلَيْكُمْ بِالْأَمْرِ الْعَتِيقِ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پرانا طریقہ ہے اسی کو ساتھ لے کر چلو. آج نئے زمانے میں لوگ چاہتے ہیں کہ سارا سسٹم بدل دیں, چاہے وہ خوشی کے موقع پر ہو, شادی کے موقع پر ہو, سارے رسم و رواج ایسے ہیں, ساری چیزیں بدل دیتے ہیں. اللہ اللہ, اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے, سادگی کو اپنانا چاہیے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ایک آٹھویں چیز ہمارے ساتھ ہے. کل میں پوچھوں گا پوری چیزیں انشاءاللہ. کیا شعیب بھائی, کل ہم لوگ پوچھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ لوگ غائب نہ ہو جائیں, تو کل ہم پوچھیں. ٹھیک ہے,
इंशाल्लाह हम ग्रुप में डाल देते हैं, कितनी चीज़ें हमने आज पढ़ा है हम ग्रुप में डाल देते हैं। लैसा मिन मनहज सलफ अल इहतिमाम बिल उलूम अल अक्लिया अल बहता। मनहज सलफी मनहज का ये भी तरीक़ेकार नहीं है कि अकल को दीन में दखल दें। बहुत सारे अक्लियीन आज आ गए हैं, बोलते हैं कि समझ में आता नहीं ना, हमारे समझ में मंडे में आता नहीं, इनका मंडा इतना बड़ा है इनके मंडे में दीन समझ में नहीं आता। बुला के नहीं, ऐसी बात नहीं कि बिल उलूम अल अक्लिया अल बहता। वो हर चीज़ को कैसे सोचते हैं, वो इसी साइंसी उलूम पर, बायोलॉजी फिज़िक्स जो पढ़े हैं, दीन को भी क्या करते हैं उसी तरीके से सोचते हैं। कि आपका बोलने का अंदाज़ ऐसा है, हमारा हमारे अक्ली उलूम ऐसे कहते हैं, तो ऐसे लोगों को चाहिए इन्नमा इल्मुहुम قال رسول الله قال الصحابة। हमारा इल्म क्या है, हम कहते हैं कि अल्लाह ने कहा सहाबा ने कहा, बस हम अपनी अकल को दखल नहीं देते हैं। बहुत सारी चीज़ें हमारे समझ में नहीं आती। अब अगर एक साहब सवाल करें कि ज़ोहर असर इसमें सिरी नमाज़ें क्यों हैं, बाकी नमाज़ें ज़ोर से क्यों पढ़ी जाती हैं, फजर है, मग़रिब है, इशा है, ये तीन नमाज़ें बुलंद आवाज़ से पढ़ी जाती हैं, ज़ोहर और असर आहिस्तगी से पढ़ी जाती हैं, इसका क्या भेद है, इसके पीछे क्या सिर है, हमको नहीं मालूम। कुछ उलमा ने लिखा है, अलग अलग बातें लिखी हैं, लेकिन वो अथेंटिक यानी मतलब वो यकीन ये नहीं कि यही इसका सबब है। हो सकता है बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं कि बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसका इल्म हमको नहीं मालूम है, तो हम अपनी अकल को दखल नहीं देंगे। बस हम इतना कहेंगे قال رسول الله قال الصحابة, अल्लाह के रसूल ने कहा सहाबा ने कहा, इसी बात को लेकर हम चलेंगे। इसके बाद ये आखिरी चीज़ हमारे साथ है, ليس من منهج السلف على الاختصار على الكتاب والسنة فإن هذا كل الطوائف والأحزاب يدعونه بل السلفية هي التمسك بالكتاب والسنة وفهمهما على ضوء فهم السلف الصالح كما جاء في رواية ما أنا عليه وأصحابي। तो सलफी मनहज ये भी नहीं है कि आप जितना कुरान में है हदीस में है वो पढ़कर कहें कि मैं इसी पर चलूँगा। आप क्या करेंगे, वो पढ़कर सहाबा ने जो समझा है वो आप उस पर आप अमल करेंगे। इसलिए कि कुरान और हदीस को सबसे ज़्यादा समझने वाले कौन थे, सहाबा कराम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको समझाया था, तो जैसे उन्होंने समझा उस पर हम अमल करेंगे। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो लोग जन्नत में जाएंगे जो उसकी पैरवी करेंगे, मा अना अलैहि व असहाबी, जिस पर मैं और सहाबा चलते रहे। तो क्या समझ में आया तौसीफ, क्या समझ में आया, सलफियत नाम इसका है कि कुरान और हदीस हमारी कसौटी है, लेकिन कुरान और हदीस को सहाबा इकराम ने जैसे समझा वैसे हम अमल करेंगे। हम नया तरीक़ा नहीं निकालेंगे, नहीं नहीं ये आयत का मतलब सहाबा नहीं समझे, मैं अब समझा सो, तो आप नहीं समझेंगे। जैसे सहाबा इकराम ने समझा है वैसे क्या करेंगे, आप अमल करेंगे। हाज़ा हुवा सबीलुल मुमिनीन अल मज़कूर फी क़ौलिही तबारक व तआला। अल्लाह ताला ने सूरतुन निसा आयत नंबर 115 में ये बात कही, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا। سُورَةُ النِّسَاءِ آيَةُ نَمْبَر 115। तो ये बात आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी कि जैसे मैंने कहा
सिर्फ अल्लाह की किताब और सुन्नत रसूल पर इख्तिसार कर लेना, बस कर लेना, ये सलफियत नहीं। सलफियत ये है इसलिए कि सारे जितने भी आज लोग हैं सब दावा करते हैं कि हम सच्चे दीन पर हैं, सच्चे दीन पर हैं, लेकिन हम कुरान को और हदीस को वैसे समझेंगे जैसे सहाबा इकराम ने समझा, सही तरीके से समझा, उस पर हम अमल करेंगे। जैसे इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, जो शख्स हिदायत के वादे हो जाने के बाद भी इस रसूल की मुखालिफ जानिब इख्तियार करे, रसूल की बात न माने और मोमिनीन का रास्ता छोड़कर किसी और रास्ते की पैरवी करे, तो हम भी उसे वहीं मोड़ देंगे जहां वो खुद मुड़ा है। अगर आदमी खुद हलाक होता है अल्लाह भी छोड़ देते हैं, अच्छा जाओ तुम्हारी यही पसंद है तो जाओ, और जहन्नम में पहुंचा देंगे, वो बहुत ही बुरा ठिकाना है, जैसे अल्लाह ताला ने ये बात कही। इंशाअल्लाह कुछ और बातें हमारे साथ हैं, इतनी बातें आप थोड़ा ध्यान से कल एक बार, मेरी नियत क्या होती है, जो भी बात हम पढ़ते हैं ऐसे पढ़ें कि वो हमारे दिलों में नक्श हो जाए, हमको याद रहे, किसी के सामने हम बता सकें, वरना जो जाहिल यहाँ नहीं हैं आप उनके समान बराबर हो जाएंगे। आप यहाँ बैठे हैं इतना तो आपको फजीलत मिलना चाहिए, एक जाहिल नहीं सुनकर जाहिल है, आप सुनकर याद न रख कर जाहिल बन गए, तो जाहिल तो अल्लाह के पास बोल सकते हैं अल्लाह मैंने सुना ही नहीं, लेकिन आप सुने, आपका थोड़ा बचना हमारा थोड़ा मुश्किल हो जाता है, इसलिए हम क्या करेंगे, सुनेंगे, याद रखेंगे, दूसरों तक पहुंचाएंगे, ताकि इस इल्म की बरकतें अल्लाह ताला हमको नवाजे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इस इल्म की खैरात बरकात और इस पर अमल करने की अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे, आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।